एक हरा तोता जंगल के ऊंचे पेड़ पर बैठा रोज गाना गाता था, लेकिन कोई तोता उसकी आवाज पर ध्यान नहीं देता था। एक दिन वह उदास हो गया, फिर भी उसने आंखें बंद करके गाना शुरू किया। तभी हवा चलने लगी, पत्ते हिलने लगे, आसपास के तोते उड़कर आने लगे। सब उसकी मधुर आवाज सुनकर रुक गए, चहचहाने लगे। तोते की आंखों में खुशी आ गई, लेकिन थोड़ी देर बाद सब उड़ गए। तोता फिर भी रोने लगा, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।